मेरा वीडियो सुनो सारा लग गया दिमाग में अंदर दिखावा जो बाहर मेन गेट मार मेरा दिमाग ले गया यार रेडी कर ले रेडी रो कर ओए मैं मैं पैक वेंदा कर मैं नहीं एक हूं बंदे दा मेरा नेट नहीं एक चलता पे मैं एक अपना पैक बंदे दा करा के एक हद के मैं वेंदा पे बंदे दा अकाउंट सिक्योर करवा के ना वाला आंदा है ये आ सी ओए ये क्या दे क्या क्या था पे ये हुन किने पाइए रेडी कर मैं रेडी हां भी किरा बैठा मोबाइल भैं दे अगर हम थी दे I got the Quadra Elimination Medal. Le. Le. ओ भाई रुको जरा सब्र करो Le. Help! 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 एक किलो बैठा ही है सारे पे चला
गुजरेगा। सही यार। Help! Please recall me. सब मेरे साथ साथ रहो। Help! Please recall me. Don't give up. Your teammates can still recall you. Watch out! ये टाइम वो सी टाइम पता कर रहा हो हैं मैं आई पबजी खेलता बैठ मैं पबजी खेलता बैठ लब लब यार एक माल चाहिए आज बैठ Help! ई टाइम क्या ना होती है जा Watch out! अच्छा चलो मैं गेम मुका के ना चलो गेम मुका के ना मैं बल मैंने पता कर रहा ओए मोटरसाइकिल चलाने कितना तू अच्छा
चल काम पूरा थे यार वन निकाल दे रबानिया ये रबानी नहीं है तो कभी है होना इम्पॉसिबल है नहीं थी सदार का चले आराम से ये दावत नहीं पई होवे रखेरो एक गेम वाला मैम दा पिया अच्छा ना बैक डाउन गया एक गेम लो दूसरा तू तू लीडर बनना तू ला बार मेरे लेंगे लॉबी है या मुझे ना पता है रेचू माड़ी मोटी लॉबी तो मार नहीं सकती वाला आए लॉबी आंधी बात बच्ची का मरेंगे वे 70 रुपए का खर्चा कर रहे हैं गेम ला 70 रुपए 70 रुपए का खर्चा कर रहे हैं हैं आज कक्षा बना दी यार ओए 70 रुपए का पैक लाए आज मैं मुल्तानी सर काम जाते हैं यार ये गेम खत्म थी वने मेरी मैं बोल ना एक गेम स्टार्ट थई पे गेम क्या कहे? ट्राई लिख छोड़ सकदा मैं I got 5 eliminations just now. ओ यार ये चाचा चाचा आज माल चिला बा मालिश करूं जुमरात ना हेलो I won my last match. चा मैं नहीं पीता मैं खीर पीता ते ओ यार उसको भेज दे वैसी Let's fight together. पुलिस वाले खड़े होने कहते पकड़ Let's के fight together. चलो वाले मैं गेम मुका के ना यार दिल लेट थी वैसी मेरे को क्या करने क्या थे आधे मान माल की लगा बाकी करना हां माल छी तो ना होटल में यार मैंने ये बात यार जन पता नहीं क्यों लिया अफगानिस्तान पठान Help! और पहले ले आते पहले आते हेल्प हर फोन कैसे चला था कैसे चला था? कैसे गया देखिए कश्ती से बड़े आंसू एक दफा पीली दफा घेरना में गया था मेरे को भूलता नहीं ओ यार ओ तेरी ओ तेरी ओ तेरी ओ तेरी ओ लाइट निकला दी चलो आज कितना लोग यार बंदे पीले समझते हैं बंदे पीले था सारे ओ भाई हमको हेल्प कर दो अरे बोला यार भाग भाग गलती आओ ना गलती आओ लंबरवानी कराओ ना यार यहाँ पे कोई भी नहीं है Help! Watch out! Marked a location. नंबर 4 एक बार नंबर 1 मैम जाने वाला हूँ और ये बंदा आ गया रिवाइव करेंगे हेलो ब्रो भाई हमारे को छोड़ कूक दा फिर रिवाइव कर जा बंदा आ गया भाई दू क्या करना मैं
बंदा आगे वो चूमे के न्या तो खड़ा आगे ताकि एक मिनट रुको Thank you. यार क्या है मैं किसी और Help! मैंने अल्लाह मुल्तानी का नहीं नहीं गोर ओ यार एक ही है ओए बात हम टाइम खत्म कर पहले भेजने वाले लूट शूट चाह रहे यार ये तो अनेरा हो गया है ओए कितनी देर पहले भेजने कितनी वाले बता टाइम दे खत्म करना बस थोड़े देर टाइम रहेगा अंधेरा थी ने उनके बाद बस पहले भेजने वाले नहीं समझ तो लूट क्या है तो लूट शूट क्यों ना ठीक करो है एक एक पेड़ में दूर दूर लूटे ना पबजी ले फिर पता हाँ, नहीं मेरे कितने हुआ तरफ है कितने आ रहे Help! या नेट भाजी मैं टाइम खत्म मेरा खेल चोरी करके वहां आए थे। मैं लूट मास्टर दान में कितना है भाई ये वही मैं तो था यार बना खाली का थटी ये तो एक कार्ड भी अच्छा आ गया 6 मिनट बाद मतलब मेरे को दूर काला मिल गया आते रही यार ओए रिच आ गया तेरे आ गया मैं और रश में लाता इना दिया जैसी वो तो खड़े निकाल दे लैग देख के ना सही चलवा Watch यार out. सही चलवा यार क्या इधर आगे दिकर मोबाइल है मेरी चल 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 सही चल बंदे दा पुत्र बन यार जरा 2 मिनट वास्ते 2 मिनट वास्ते ओ यार मस्त ही नोक होया यार
ये भाई एक के बंदे मेरे को आते ए छू है देखो। हैं। ये भाई एक के बंदे मेरे खाते लेके बन गया। Awesome. ये वाला ने मेरे को राश कर रहे हैं। मेरे को क्या थी कि मैं तो चिता थे आवा ना। कितने के लेने चल पो यार सही तरह बकवास ना कर यार। अड़दा देख के ये आला दिन छक्का में रहा। कई मुकाने 4 नंबर है। कौन है 1 नंबर है। मेरा वाला बैठे 70 बना तो अब ये लगते बोले ये कौन है यार मेरे टीममेट में क्यों शो नहीं चले नंबर सस्ते पैकेज आज तो ने अच्छा जडन भी पैकेज लेंदा रह गया। पहले मैं आज मैं बड़ा अरसा थी के पैकेज के लवा जडनी में पैकेज लवाया हमेशा 500 वाला का तले कन लवाया हमेशा हफ्ते लवे जाते 3 जीबी वाला। मैं 2 नंबर को गरीब बनते ही में तो क्या करने वाला पेड़ था। 2 नंबर को मैं पहले लिखना मैं तो मरता क्यों नहीं सस्ते पैकेज हुन मेरे को पै वन मेरा डूरी काला पई जंदी है। एक काटो मेरे को कोई मारो यार। मेरे को एक दफा क्या नहीं मारया। बंदा होते उड़ता होते वे ओ होते वे बोला ना फिर Marked a location. मैं तो डाटा कंफ्यूज किया था नहीं पहले मैं ही में बता टीममेट समझ के यार ये डाटा है यार हम नहीं पीएंगे कोई बंदा आगे में कोई निकलो वो है कौम दी पई ये बंदा है एक पे ना
यहाँ से मैं एक पहली है वो है बंदे दूर है आगे Help! और नंबर 4 भाई तू नहीं ट्राई रहेगा Help! हेलो भाई भाई यार नंबर यार 1। कौन आ गया ऊपर कौन आ गया यार यार कोई बात नहीं, आप गेम करो यार। यार गलती मेरी अपनी थी यार, कोई बात नहीं। Awesome. मेरा यार Awesome. मोबाइल थोड़ा सा ना, पैकेज मोबाइल तो सही है, पैकेज यार थोड़ा लूज है। मार करे पता क्या नहीं मेरे को, ये यहीं तो मैं वहीं से कंफ्यूज आगे हूँ चल चल। अरे Awesome. चित्ता से आओ दे देख वो मेरे 16 खेलते हैं मेरे को बंदे एक दफा नहीं मार सके, हालांकि दूर काला मिल जाए मेरे को। Victory belongs एक to दफा us. रेज को नहीं मार सके। मेरे से बाहर मैं इधर दूर पति देख कंकरर बोलते कंकरर, हम यहाँ के फाते हैं, हमने सारे इधर के बंदे उखाड़ के बाहर फेंक दिए। 12 आ रहा बाहर 1 3 1 हेलो 4 भाई, हेलो भाई, फिर से ये डोमिनेटर फिर से गेम, फिर से गेम। तेरा We're the मजा best. हेलो ब्रो। ये क्या? अच्छा एक तारी रिवाइव किते तो तुम्हारे पास रिवाइव वाला काम चलता रहता, मेरे पास रिवाइव क्या नहीं होता। मेरे नाल जेड़ा खेलदा होंदे वो हमेशा 12 किल कर ही वेंदा होंदे, ये तो कल्ले तो कुछ नहीं कर सकते। ओए ओ टीममेट तेरा सारा पिछले साल को प्रो समझदा पे भाई ये आला लेवल दे प्रो प्लेयर ने आईपैड प्लेयर है। वो कोई पता कह रही कि टटे जाने वैसे सारे कोरा मेरी मेरी भला के तेरी तो वन प्लस है भाई। अटे हेलो वो समझदा पे आईपैड प्लेयर है जेड़े इतने किल मार के कोई पता कह नहीं रिच है कुछ भी कर सकते।